Good morning, students. Today we'll discuss about the presentation of the law of variable proportions. We have discussed in our last lecture the law of variable proportion. That states that when we increase the variable factors, the factor ratio of variable and fixed factor changes. Okay, we have discussed it that we can only increase the variable factor. The fixed factor will remain same. One unit. Variable factor can be changed. Okay, variable factor can be changed. 1 unit, 2 unit, 3 units. Okay, the factor proportion is changing. 1:1, 1:2, 1:3. Okay, so when we change the factor ratio, okay, that means if we say when we change the factor ratio changes, it automatically means that we are changing or increasing the variable factors. Okay, that is fixed factor and variable factor. These are the two factors. Okay, fixed factor and variable factor. So if we are saying that the change in factor ratio, that means we are changing the variable factors. Okay, we have discussed the two types of constant proportion type of production function. In that, both the factors change in the same proportion. Okay, this factor ratio does not change. अगर हम factors को change भी करते हैं तो factor ratio जो है वो change नहीं होता है, क्योंकि हम fixed factor और variable factors को proportionately change करते हैं और वो long term में होता है जिसमें हम fixed factors को भी change कर सकते हैं. But in short run हम fixed factors को change नहीं कर सकते हैं, हम सिर्फ variable factors को change कर सकते हैं. So in this case, in short run, the factor ratio changes, and if factor ratio changes, that means we are increasing or decreasing the variable factors only. Okay, so to increase or by increasing the variable factors, okay, by increasing the variable factors, we can increase our output or total output. But this is variable proportion. Okay, variable proportion, law of variable proportion states that if we increase the variable factors, जब हम इंक्रीज करते हैं वेरिएबल फैक्टर्स, तो हर एक फैक्टर का जो आउटपुट है या आउटकम है, हर एक फैक्टर जितना प्रोड्यूस करता है, हर एक इंक्रीज्ड फैक्टर मींस वेरिएबल फैक्टर जो कि हमने लेबर माना है, इफ़ यू आर टेकिंग लेबर एज अ वेरिएबल फैक्टर, सो एवरी एक्स्ट्रा यूनिट ऑफ लेबर इनिशियली कॉन्ट्रीब्यूट्स मोर. एवरी एक्स्ट्रा यूनिट ऑफ लेबर इनिशियली कॉन्ट्रीब्यूट्स मोर, but gradually it starts declining. The next labor may contribute lesser than the previous one. Okay, it doesn't mean that every additional or extra unit of labor will always contribute more and more or equal. That means pehle labor ne jitni units se 2 units agar produce ki hain, so it doesn't mean that the second extra, this is the first individual labor. Again, if we deploy another labor, total of 2, it became total of 2, but we are talking about the another laborer, okay, second laborer. It doesn't mean that the second laborer will also contribute the 2 units, okay. First, agar laborer 2 units produce kar paata hai, to itka matlab ye nahi hai ki second laborer bhi 2 hi units produce kare. Maybe wo ek hi unit produce kar paaye. Okay, so it means a law of variable proportion states that or says that when we increase the variable factors, say laborers, initially every additional labor will contribute more to the total output, but gradually the contribution starts declining. Means later, if we employ or deploy more and more laborers, after a certain point, if we deploy more and more laborers, the contribution to total output of every labor get reduced. Okay, first ne agar 2 units contribute ki hai, second 3 units contribute karta hai, third 4 units contribute karta hai. Okay, initially total output mein har ek laborer ka contribution increase ho raha hai, but it may also possible, or it may hum nahi keh sakte ki ye continue rahega. We cannot say that it may or it will continue. Okay, ये continue ही करेगा इसी proportion में, ऐसा ज़रूरी नहीं है और ऐसा होता भी नहीं है due to fixed factor और fixity of factors. Okay, ये हम आगे discuss करेंगे. So first,
सेकेंड थर्ड थ्री लेबर्स कॉन्ट्रीब्यूटेड मोर एंड मोर. ओके, एडिशनल लेबर जो है एक इंक्रीजिंग आउटपुट ही कॉन्ट्रीब्यूट करता जा रहा है. वेन वी डिप्लॉय फोर्थ लेबर, ओके, फोर्थ लेबर कॉन्ट्रीब्यूटेड फोर यूनिट्स. ओके, थर्ड लेबर ने भी चार यूनिट्स कॉन्ट्रीब्यूट किए, फोर्थ लेबर ने भी चार यूनिट्स कॉन्ट्रीब्यूट किए, और मे इवन लेसर थ्री यूनिट्स, टू यूनिट्स. ओके, इस तरीके से हर एक लेबर जो है एक्स्ट्रा एडिशनल लेबर जो है कम यूनिट्स कॉन्ट्रीब्यूट करता जाएगा. ओके, दिस इज वेरिएबल प्रोपोर्शन. इनिशियली इंक्रीजिंग रिटर्न आएगी, इंक्रीजिंग कॉन्ट्रीब्यूशन होगा टोटल आउटपुट में, देन वो कॉन्ट्रीब्यूशन डिक्लाइन होने लग जाएगा. उसके कॉजेज हम बाद में पढ़ेंगे. बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, मे बी वो जो फिक्स्ड फैक्टर हम यूज़ कर रहे हैं उसकी मैक्सिमम कैपेसिटी हम यूज़ कर चुके हैं, इसके बाद अगर हम लेबर्स इंक्रीज़ करेंगे तो टोटल आउटपुट नहीं इंक्रीज़ होगा, क्योंकि फिक्स्ड फैक्टर की मैक्सिमम कैपेसिटी हम यूज़ कर चुके हैं. लैंड की एक सर्टेन फर्टिलिटी होती है, उस फर्टिलिटी के बियॉन्ड हम नहीं जा सकते कि जितना मर्जी ग्रेन हम प्रोड्यूस कर लें सिर्फ लेबर्स को ही यूज़ करके. ओके, लो वेरिएबल प्रोपोर्शन के कुछ अजम्पशंस हैं. व्हाट आर दीज अजम्पशंस? द अजम्पशंस आर द रेशियो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन. ओके, द रेशियो ऑफ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन. फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन आर फिक्स्ड एंड वेरिएबल. दैट मीन्स रेशियो ऑफ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन मीन्स द रेशियो ऑफ फिक्स्ड एंड वेरिएबल फैक्टर्स. फिक्स्ड इज टू वेरिएबल. ओके, फिक्स्ड रेशियो वेरिएबल. द रेशियो ऑफ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन मीन्स रेशियो ऑफ फिक्स्ड फैक्टर्स टू वेरिएबल फैक्टर्स कैन बी चेंज्ड. ये हमने पीछे डिस्कस किया अभी कि फिक्स्ड और वेरिएबल फैक्टर्स का जो रेशियो है वो चेंज हो सकता है. जैसे हमने कहा कि इनिशियली हमने वन यूनिट ऑफ लेबर लगाया था एट वन यूनिट ऑफ लैंड, टू यूनिट्स ऑफ लेबर एट वन यूनिट ऑफ लैंड, थ्री यूनिट्स ऑफ लेबर एट वन यूनिट ऑफ लैंड. ओके, इन एवरी केस द रेशियो इज गेटिंग चेंज्ड. ओके, इट इज सेइंग दैट द रेशियो ऑफ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कैन बी चेंज्ड. दैट मीन्स हम वेरिएबल फैक्टर्स को चेंज कर सकते हैं. दी अजम्पशन है शॉर्ट रन में. सेकेंड वन इज यूनिट्स ऑफ वेरिएबल फैक्टर्स आर होमोजीनियस. जो वेरिएबल फैक्टर हम यूज़ कर रहे हैं दैट इज़ लेबर, उसकी यूनिट्स जो होमोजीनियस हैं, दैट मीन्स वो शेप, कलर, साइज को लेके, जेंडर को लेके, एज को लेके. ओके, हम लेबर को ले रहे हैं तो शेप कलर हम नहीं वहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं. ओके, तो लेबर के बेसिस पे जो होमोजीनियस फैक्टर है दैट मीन्स द लेबरर्स आर होमोजीनियस इन टर्म्स ऑफ देयर एज, देयर जेंडर. ओके, वो अपनी एज और जेंडर को लेके उनमें कोई डिफरेंसेस नहीं है. ओके, उनकी हेल्थ जो स्टेटस है उनको लेके कोई डिफरेंसेस नहीं है, वो इक्वली हेल्दी हैं, सेम जेंडर है एंड सेम एज है. ओके, तो जो फैक्टर्स की हम बात कर रहे हैं दैट इज़ होमोजीनियस. वेरिएबल फैक्टर जो है होमोजीनियस है, उनमें एज जेंडर को लेके कोई डिफरेंसेस नहीं होंगे एंड आर इक्वली एफिशिएंट, और उनकी एफिशिएंसी लेवल या स्किल्स के लेवल में भी कोई डिफरेंस नहीं होगा, वो इक्वली एफिशिएंट है. ओके, दैट मीन्स द फर्स्ट एंड द लास्ट लेबर इज इक्वली एफिशिएंट. फर्स्ट और लास्ट लेबर जो है इक्वली प्रोड्यूस कर सकता है. करेगा या नहीं करेगा, इट डिपेंड्स ऑन द फैक्टर रेशियो. आइडियल फैक्टर रेशियो में करेंगे. अगर फैक्टर रेशियो इम्बैलेंस होता है कि हम फिक्स्ड फैक्टर तो चेंज नहीं कर पा रहे हैं लेकिन सिर्फ वेरिएबल ही चेंज करते जा रहे हैं इनफाइनाइटली, इन दैट केस हमारा प्रोडक्शन इंक्रीज नहीं होगा. ओके, एंड द लास्ट वन इज टेक्नोलॉजी विल रिमेन कॉन्स्टेंट. और हमारी टेक्नोलॉजी जो है वो चेंज नहीं होगी. जो मशीन हम यूज़ कर रहे हैं प्रोडक्शन के लिए वही मशीन हम यूज़ करेंगे विद एवरी, अगर हम इट मीन्स अगर हम लेबर यूनिट्स बढ़ा रहे हैं. ओके, तो इनिशियली अगर प्रोडक्शन इंक्रीज भी हो रहा है तो भी हमारी मशीन वही थी. ग्रेजुअली अगर प्रोडक्शन लेबर यूनिट बढ़ाने पे अगर प्रोडक्शन इंक्रीज होने के बजाय डिक्रीज होने लगे तो भी हमारी मशीन वही रहेगी. हमने मशीन को किसी भी कंडीशन में चेंज नहीं करना है. दैट मीन्स अजम्पशन हमने ली है कि अगर प्रोडक्शन इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है तो टेक्नोलॉजी का कोई जो इफेक्ट है या इम्पैक्ट है उस प्रोडक्शन के ऊपर नहीं है. टेक्नोलॉजी हमारी कॉन्स्टेंट है, मतलब प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी की वजह से चेंज नहीं हो रहा है. नाउ वी आर सेइंग showing the tabular presentation of variable proportion of law of variable proportion. So we are taking units of labor, units of land, total product and marginal product. Okay, through this table we will show the law of variable proportion ki increasing returns kahan pe hain, decreasing returns kahan pe hain, diminishing returns ya negative returns kahan pe hain. So unit of land, that is fixed factor, it is our fixed factor. It will remain fixed throughout the production process. Units of labor, that is variable factor,
it can be changed throughout the production process. This is the total product and this is marginal product, the difference of TP. Okay, total product का जो difference है with every unit of labor वो हमारा marginal product है, हम पहले discuss किए हैं ये चीज़. Okay, so units of land 1, 1, 1 means जो हमारा fixed factor है वो change नहीं होगा, हम सिर्फ variable factor को change कर रहे हैं. First unit of labor, 2 units of labor, 3 units of labor, 4 units, 5 units, 6 units, 7 units, 8 units. Total 8 units of laborers are being used. Total of 8 laborers are used. Okay. Then total product and marginal product. Now, see. At first unit of labor, हम fixed factor को नहीं लेके चलेंगे, वो constant है, तो उसमें कोई change नहीं आ रहे. हम सिर्फ labor को consider करेंगे. At first unit of labor, our total product was 2 units. मार्जिनल भी 2, क्योंकि इनिशियली हम 0 यूनिट्स प्रोड्यूस कर रहे थे. सो 0 टू 2 का डिफरेंस 2 यूनिट्स हुआ, मार्जिन डिफरेंस है. नाउ व्हेन वी यूज्ड अनदर यूनिट ऑफ लेबर, दैट मींस व्हेन वी यूज्ड 2 यूनिट्स ऑफ लेबर्स, इट इज़ नॉट सेकंड यूनिट. ओके, अगर हम टोटल प्रोडक्ट को देख रहे हैं तो इट इज़ नॉट सेकंड यूनिट, इट इज़ 2 यूनिट्स. टोटल ऑफ 2 यूनिट्स ऑफ लेबर, दो लेबर्स ने मिलकर टोटल 5 यूनिट्स का प्रोडक्शन किया. जहाँ पे एक लेबर जो है 2 यूनिट्स प्रोड्यूस कर रहा था, दो लेबर्स, दूसरा नहीं है, इट इज़ नॉट सेकंड, दीज आर 2 लेबर्स, दो लेबर्स ने 5 यूनिट्स प्रोड्यूस की हैं टोटल. ओके, सो डिफरेंस कितना हुआ फर्स्ट से सेकेंड का, फर्स्ट ने 2 यूनिट्स प्रोड्यूस किया और सेकेंड ने कितना किया एक्स्ट्रा, 3 यूनिट्स. And total became, then total became 5. Okay, initially एक laborer 2 units produce कर रहा था, second ने आके 3 units और contribute कर दी, तो total कितना हुआ दोनों का production, 5 units. Okay, that means increase हुआ है, पहले ने 2 units produce की, second ने 3 units produce की. Okay, 3 units of laborers, जब 3 units of laborer लगाए तो total production कितना हुआ 9 units का, 2 पे total हो रहा था 5, 9 पे हो रहा है, सॉरी 3 यूनिट्स पे हो रहा है, टोटल 9 यूनिट्स का प्रोडक्शन. ओके, थर्ड यूनिट ने कितना एक्स्ट्रा कंट्रीब्यूट किया, थर्ड यूनिट ने कंट्रीब्यूट किया, ये डिफरेंस है 9 टू 5 का, 4 यूनिट्स, 2 यूनिट्स 5, 2 लेबर्स 5 यूनिट प्रोड्यूस कर रहे थे, 3 ने मिलके किया 9 यूनिट्स, तो थर्ड ने कितना ऐड किया 4 यूनिट्स का. अगेन एमपी इज राइजिंग, दैट मींस एवरी एडिशनल लेबर यूनिट इज कंट्रीब्यूटिंग मोर एंड मोर आउटपुट. ओके, so up to this limit we can say, up to this limit this is increasing returns. ये हमारा increasing returns है, every factor is giving more and more output. Okay, this is increasing returns up to 3 units of labors. Now come to fourth unit of labor. Okay, okay, जब fourth unit of labor आया तो total laborers हो गए 4, 4 laborers ने मिलके units produce की 12, पहले 3 कर रहे थे 9, 4 कर रहे हैं 12, तो फोर्थ ने कितना कंट्रीब्यूट किया 3 यूनिट्स. ओके, थर्ड कंट्रीब्यूट कर रहा था 4 यूनिट्स, फोर्थ ने कंट्रीब्यूट किया 3 यूनिट्स, दैट मींस फोर्थ लेबर यूनिट और फोर्थ लेबरर कंट्रीब्यूटेड लेसर यूनिट्स ऑफ आउटपुट टू टोटल प्रोडक्ट. टोटल प्रोडक्ट में फोर्थ लेबरर ने कम कंट्रीब्यूट किया है, सेम एज फिफ्थ लेबरर ने भी 2 ही यूनिट्स कंट्रीब्यूट की है, फोर्थ के मुकाबले कम है. सिक्स्थ लेबरर ने भी 1 यूनिट, जो कि पहले के मुकाबले या प्रीवियस लेबर यूनिट के मुकाबले कम है. कंपैरेटिवली लो यूनिट्स आर बीइंग कंट्रीब्यूटेड बाय फिफ्थ एंड सिक्स्थ एज कंपेयर टू फोर्थ यूनिट. ओके, सो दिस इज डिमिनिशिंग रिटर्न्स और डिक्रीजिंग रिटर्न्स. ओके, ये हमारा डिमिनिशिंग रिटर्न्स है क्योंकि ये कम कंट्रीब्यूट कर रहे हैं. नेक्स्ट, सेवेंथ यूनिट ऑफ लेबर जब हमने अप्लाई किया तो सेवेंथ यूनिट ने कोई एक्स्ट्रा प्रोडक्शन किया ही नहीं. ओके, कोई एडिशन हुआ ही नहीं, कोई कंट्रीब्यूशन हुआ ही नहीं. ओके, दैट मींस हम ये नहीं कहेंगे कि सेवेंथ यूनिट ने काम नहीं किया, मे बी काम बट गया हो सब में. तो हम टोटल को देखते हैं, 6 यूनिट्स पे 15 यूनिट्स प्रोड्यूस कर रही थी 6 लेबरर्स, और 7 यूनिट्स ऑफ लेबरर्स या 7 लेबरर्स आर आल्सो प्रोड्यूसिंग 15 यूनिट्स. अब भी कोई टोटल आउटपुट में चेंज नहीं आया. हम ये नहीं मान के चलेंगे कि सेवन्थ यूनिट ने कुछ भी प्रोड्यूस नहीं किया, मे बी डिवाइड हो गया हो काम सब में और सब ने उतना ही काम किया हो कि टोटल 15 यूनिट्स ही प्रोड्यूस की गई हैं. ओके, तो दैट मीन्स सेवन्थ यूनिट का कंट्रीब्यूशन हमारा 0 कंसिडर किया गया. ओके, अगर हम मार्जिनल प्रोडक्ट निकालेंगे तो मार्जिनल प्रोडक्ट मीन्स टोटल प्रोडक्ट में कोई चेंज नहीं आया सेवन्थ यूनिट डिप्लॉय की जब हमने लेबर की, तो टोटल प्रोडक्ट में कोई चेंज नहीं आया कहने का मतलब है. ओके, हम ये नहीं कंसिडर करेंगे यहाँ पे एमपी के अकॉर्डिंग कि सेवन्थ यूनिट ने कुछ कंट्रीब्यूट नहीं किया. ओके, आई एम अगेन एंड अगेन सेइंग इट कि सेवन्थ यूनिट कुछ भी प्रोड्यूस नहीं कर रही है. अगर हम मार्जिनल प्रोडक्ट 0 लेके चल रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि सेवन्थ यूनिट कुछ भी प्रोड्यूस नहीं कर रही है. इट मीन्स
okay, total product is not changed by applying extra unit of labor. Total product में कोई change नहीं आया, सातों ने produce तो किया है क्योंकि काम divide हो गया होगा. इसका मतलब ये नहीं कि seventh ने कुछ भी produce नहीं किया, नहीं बिल्कुल भी नहीं. okay, seventh ने काम किया है लेकिन total output में कोई change नहीं आया. change नहीं आया तो margin zero रहा. okay, next come to eighth unit. जब eighth unit of labor हमने use की तो हमारा total product घट गया, 15 units की बजाय 14 units ही produce की है. okay, दैट मीन्स नेगेटिव आया है. एट्थ यूनिट का जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो नेगेटिव आया है. इसका मतलब ये नहीं है जनरली कि एट्थ यूनिट ऑफ लेबर जो है हमारा आउटपुट की एक यूनिट लेके भाग गया है तब हमारा टोटल प्रोडक्ट 14 हुआ, मतलब चोरी कर ली गई. नहीं, मतलब काम एट यूनिट्स ने किया, टोटल आठों के आठों लेबरर्स ने काम किया है लेकिन अब उन्होंने काम कम किया है. काम सब ने किया लेकिन काम कम किया है. ओके, सो दिस इज नेगेटिव रिटर्न. ये हमारी नेगेटिव रिटर्न है कि टोटल आउटपुट कम हो गई. रीज़न कुछ भी रहा हो सकता है. ओके, फिक्स्ड फैक्टर की वजह रही हो सकती है या फिर जो वर्कर्स हैं उनके बीच में फ्रिक्शन अराइज हो गए, क्योंकि जितने ज़्यादा लोग होंगे उतने ज़्यादा डिस्प्यूट्स भी हो सकते हैं. तो डिस्प्यूट्स की वजह से या वर्क शर्किंग की वजह, काम चोरी की वजह से, ठीक है, या फिर फैक्टर रेशियो इम्बैलेंस हो गया उसकी वजह, फिक्स फैक्टर और वेरिएबल फैक्टर का जो रेशियो है वो बिगड़ गया, इम्बैलेंस हो गया उस वजह से. तो कुछ भी रीजंस हो सकते हैं टोटल आउटपुट कम होने के. ओके, सो दिस वाज द टेबुलर प्रेजेंटेशन. अब हम इसका ग्राफिक प्रेजेंटेशन देखेंगे. सो वी हैव टू ग्राफ्स. दिस ग्राफ इज टोटल प्रोडक्ट एंड दिस इज शोइंग मार्जिनल प्रोडक्ट. ये जो दोनों ग्राफ्स हैं, एक टोटल प्रोडक्ट हमें दिखा रहा है, दूसरा मार्जिनल प्रोडक्ट हमें दिखा रहा है. ओके, यहाँ पे हमें तीन स्टेजेस दिख रही हैं. दिस इज फर्स्ट स्टेज, दिस इज सेकेंड स्टेज, दिस इज थर्ड स्टेज, जो हमने पहले डिस्कस किया. इनिशियली टीपी इंक्रीजेस. ओके, फर्स्ट स्टेज में हमारा टीपी इंक्रीज होता है. ओके, दिस इज लाइक दिस. ओके, थोड़ा इस तरीके से लाइन है. सो टीपी इनिशियली इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होता है. ओके, एट फर्स्ट स्टेज, कीप रिमेंबर, फर्स्ट स्टेज, एट फर्स्ट स्टेज टीपी इंक्रीजेस एट इंक्रीजिंग रेट. ओके, टीपी इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होता है क्योंकि ये फर्स्ट स्टेज जो है वो हमारी प्रोडक्शन की स्टार्टिंग स्टेज है. तो फिक्स्ड फैक्टर हमारा पूरी तरीके से यूज हुआ ही नहीं है. तो हम धीरे धीरे लेबरर्स को इंक्रीज करके जो है फिक्स्ड फैक्टर की कैपेसिटी को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं. तो इस स्टेज में फिक्स्ड फैक्टर की कैपेसिटी बहुत सारी अनयूटिलाइज्ड है, मींस फिक्स्ड फैक्टर बहुत ज़्यादा अनयूटिलाइज्ड है. इस वजह से हम प्रोडक्शन जितना मर्जी बढ़ा सकते हैं रैपिडली. ओके, सो इसलिए यहाँ पे रैपिड इंक्रीज होएगा प्रोडक्शन में. सो दिस इज द पॉइंट, दिस पॉइंट फ्रॉम वेयर द रेट ऑफ चेंज इन टीपी स्टार्ट्स डिक्रीजिंग. यहाँ पे जो रेट ऑफ चेंज है वो जो रेट ऑफ चेंज इन आउटपुट है वो डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाती है. ओके, टोटल आउटपुट इंक्रीज तो होता है लेकिन रेट ऑफ चेंज डिक्रीज होती है. ओके, आई एम अगेन सेइंग, कीप रिमेंबर, रेट ऑफ चेंज डिक्रीज होती है. टोटल आउटपुट इंक्रीज होगा लेकिन रेट ऑफ चेंज डिक्रीज हो जाती है. फॉर एग्जाम्पल, अगर हम टेबल में जाएं तो हमारा टोटल आउटपुट ये देखिए 2 to 15. टोटल आउटपुट इंक्रीज हो रहा है लेकिन रेट ऑफ चेंज मार्जिनल प्रोडक्ट से देखिए, इनिशियली 3 का कंट्रीब्यूशन हुआ, फिर 4 से इंक्रीज, मींस पहले 2 से इंक्रीज हुई, फिर 3 से इंक्रीज हुई टोटल प्रोडक्ट, देन 4 से इंक्रीज हुई. ओके, तो यहाँ तक जो रेट ऑफ चेंज है वो इंक्रीजिंग रेट है. जो हमारा टोटल प्रोडक्ट चेंज हो रहा है 2, 5, 9, वो इंक्रीजिंग रेट से चेंज हो रहा है. हर बार ज़्यादा ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है, ज़्यादा ज़्यादा रेट से इंक्रीज हो रहा है. आफ्टर दैट 3, 2, 1. ओके, दैट मीन्स इंक्रीज अभी भी हो रहा है. 9 to 12 हो गया, 12 to 14 हो गया, 14 to 15 हो गया. इंक्रीज तो टीपी अभी भी हो रहा है लेकिन रेट ऑफ चेंज या रेट ऑफ इंक्रीमेंट जो है वो डिक्रीज हो गई है. 3 से इंक्रीज हुआ, 2 से इंक्रीज हुआ, 1 से इंक्रीज हुआ. इंक्रीज तो हुआ लेकिन रेट ऑफ इंक्रीमेंट कम हो गई, डिक्रीज हो गई. दैट्स वाई सेकेंड स्टेज जो है हमारी, इस सेकेंड स्टेज को हम डिमिनिशिंग रिटर्न्स या फिर डिक्रीजिंग रिटर्न्स की स्टेज कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे टीपी डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होता है. इंक्रीज तो होता है क्योंकि कर्व देखो ऊपर तक जा रहा है, तो लेकिन स्लोली ग्रेजुअली इंक्रीज होता है, डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होता है. ओके, नाउ द थर्ड स्टेज. थर्ड स्टेज वो स्टेज है जहाँ पे हमारा टीपी इंक्रीज होना बंद कर देता है. अब टीपी हमारा डिक्रीज ही होगा. ओके, रीजंस कॉजेज हमने पहले भी पढ़े. इम्बैलेंस्ड फैक्टर रेशियो हो सकता है,
डिस्प्यूट्स बिटवीन वेरिएबल फैक्टर्स जो कि लेबरर्स हैं, लेबर्स के बीच में डिस्प्यूट हो सकते हैं, तो इनकी वजह से हमारा टोटल प्रोडक्ट डिक्रीज या रिड्यूस होने लग गया होगा. ओके तो ये तीन स्टेजेस हैं, फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज एंड थर्ड स्टेज. ओके सो जो फर्स्ट और सेकंड स्टेज के बीच का पॉइंट है, पॉइंट दिस, इस पॉइंट को हम कहते हैं पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन. इन्फ्लेक्शन होती है जहाँ से कोई चीज़ चेंज होने लग जाती है, दैट इज इन्फ्लेक्शन. सो फर्स्ट स्टेज में इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होता है, सेकंड स्टेज में इंक्रीज होने की जो रेट है वो चेंज हो जाती है. ओके इसलिए सिर्फ फर्स्ट और सेकंड पॉइंट के बीच के पॉइंट को हमने इन्फ्लेक्शन पॉइंट कहा है, सेकंड और थर्ड के बीच के नहीं कहा, क्योंकि सेकंड और थर्ड के बीच में तो रेट नहीं, जो पैटर्न है वही चेंज हो जाता है. सेकंड में इंक्रीज हो रहा था, थर्ड में डिक्रीज हो रहा है, लेकिन फर्स्ट और सेकंड में पैटर्न सेम है, हो इंक्रीज रहा है, सिर्फ रेट में चेंज आया है. ठीक है तो जिस रेट में चेंज आता है उसे हम किसी चीज़ में चेंज आने की रेट बदल जाती है, या फिर जो रेट ऑफ चेंजेस है, ठीक है, उनमें डिफरेंसेस हमें दिखते हैं. ओके व्हेन द रेट ऑफ चेंज डिफरेंशिएट्स फ्रॉम वन टू अदर स्टेज, तो उसको हम इन्फ्लेक्शन पॉइंट या पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन कहते हैं. तो जैसा कि फर्स्ट और सेकंड स्टेज में आप फर्स्ट स्टेज में जो टोटल आउटपुट है वो इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होती है. ओके सेकंड स्टेज में जो टोटल आउटपुट है वो इंक्रीज होती है लेकिन डिक्रीजिंग रेट से, सिर्फ रेट चेंज हुआ, टोटल आउटपुट अभी भी इंक्रीज हो रहा है. सो दैट्स द पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन. ओके सो अगर हम इसको कंपेयर करेंगे टीपी को एमपी के साथ, जैसे कि हमने टेबल में देखा, तो जब तक टीपी इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होता है तब तक हमारा एमपी इंक्रीज होता है. हमने टेबल में देखा एमपी इंक्रीज हुआ. ओके 2, 3, 4 इनिशियली दो यूनिट्स फर्स्ट लेबर ने कंट्रीब्यूट की, फिर सेकंड ने 3 यूनिट्स कंट्रीब्यूट की, थर्ड ने 4 यूनिट्स कंट्रीब्यूट की, दैट मीन्स एमपी इंक्रीज हो रहा है. तो एज लॉन्ग एज टीपी इंक्रीजेज विद इंक्रीजिंग रेट, ओके टीपी जब तक इंक्रीज होता है इंक्रीजिंग रेट से तब तक हमारा एमपी इंक्रीज होएगा. व्हेन टीपी स्टार्ट्स इंक्रीजिंग एट डिक्रीजिंग रेट, ठीक है, इसका मतलब ही क्या है कि हर लेबर पहले के मुकाबले या पहले लेबर के मुकाबले कम कंट्रीब्यूट कर रहा है. कंट्रीब्यूट तो कर रहा है तो टीपी तो इंक्रीज होगा, लेकिन पहले वाले लेबर के मुकाबले कम कंट्रीब्यूट कर रहा है, तो हर लेबर की जो हर एक्स्ट्रा लेबर की जो कंट्रीब्यूशन है वो कम होती जा रही है, जो कि एमपी है, तो एमपी डिक्रीज होएगा. ओके और जब टीपी डिक्रीज होने लग जाता है थर्ड स्टेज, तो अब हमारा एमपी नेगेटिव में चला जाता है. ओके दीज आर ओ एक्स एक्सिस, ये ज़ीरो है पॉइंट, यहाँ से बाद नेगेटिव हो जाएगा, तो एमपी हमारा थर्ड स्टेज में नेगेटिव चला जाता है. ओके और ज़ीरो कब हो जाता है एमपी, जब टीपी अपने मैक्सिमम पे पहुँचता है. जैसे कि हमने पिछले में देखा मैक्सिमम 15 यूनिट्स थी, तो जब टीपी अपने मैक्सिमम पे पहुँच गया तब हमारा एमपी ज़ीरो हो गया. ओके सो दिस वॉज द रिलेशनशिप बिटवीन टीपी एंड एमपी. ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन, ये हमारा एक्सप्लेनेशन है. एट द फर्स्ट स्टेज हम पॉइंट टू पॉइंट बताएंगे, जो हमने ग्राफ में अपने पॉइंट दिए हैं. फर्स्ट स्टेज में हम पॉइंट डाल सकते हैं यहाँ पे पॉइंट ए टू बी, ओके पॉइंट ए टू बी, बी टू सी, सी टू डी. ओके तो इस तरीके से हमारा जो है टीपी इंक्रीज होता है इंक्रीजिंग रेट से फर्स्ट स्टेज में, और इसी फर्स्ट स्टेज में एमपी इंक्रीज होता है. ओके एंड इट इज़ कॉल्ड इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू अ फैक्टर, दैट मीन्स हर फैक्टर ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है टीपी पे. सेकंड स्टेज में एट द सेकंड स्टेज टीपी इंक्रीजेस विद डिक्रीजिंग रेट, टीपी इंक्रीज होता है सेकंड स्टेज में लेकिन डिक्रीजिंग रेट से, यहाँ पे एमपी हमारा डिक्रीज होने लग जाता है, दैट्स व्हाई इट इज़ कॉल्ड डिमिनिशिंग रिटर्न्स और डिक्रीजिंग रिटर्न्स. एट द थर्ड स्टेज टीपी डिक्रीजेस, स्टार्ट्स डिक्रीजेस, इन दैट केस हमारा एमपी नेगेटिव हो जाता है उस केस में. ये है थर्ड स्टेज. ओके यहाँ पे एमपी हमारा नेगेटिव हो गया है, दैट्स व्हाई इट इज़ कॉल्ड नेगेटिव रिटर्न्स. ओके सो दीज वर द रिलेशनशिप बिटवीन टीपी एमपी एंड द ग्राफिक एंड टेबुलर प्रेजेंटेशन ऑफ लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शंस. नेक्स्ट अब इन तीनों जो हमने ये पढ़े हैं स्टेजेस, फर्स्ट सेकंड थर्ड, इंक्रीजिंग रिटर्न्स, डिक्रीजिंग रिटर्न्स एंड नेगेटिव रिटर्न्स, इनके कॉजेज हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे कि क्या वजह है कि इंक्रीजिंग रिटर्न्स हैं या डिक्रीजिंग है या फिर नेगेटिव रिटर्न्स हैं. ओके